आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ख़ातमुल अंबिया सलामुन अलैक। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात पर। मैं हूँ राहील बट और बट गोट फार्म के ऑफिशियल पेज पर आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। तमाम सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हाजिर होने का मकसद, जैसा आप जानते हैं कि एक हम सीरीज़ चला रहे हैं जहाँ पे गोट फार्मिंग बिज़नेस के हवाले से हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, कैसे हम इसको कामयाबी के साथ चला सकते हैं। डिफरेंट एस्पेक्ट को हम इसमें डिस्कस करते आ रहे हैं। तो आज हम देखेंगे कि बकरियों को हम किस तरह मुनाफा बख्श बना सकते हैं। इसके दो एस्पेक्ट हैं, एक तो हेल्थ रिलेटेड है, उसके हवाले से भी हम डिस्कस करेंगे कि इनके क्या क्या हेल्थ इश्यूज़ आते हैं। क्योंकि अगर आप इनके हेल्थ इश्यूज़ को नहीं देखेंगे तो फिर तो आपको नुकसान होगा, सिर्फ कमाई नहीं होगी। कमाई उसी सूरत में हो सकती है, ये प्रॉफिट उसी सूरत में दे सकती हैं जब आप इनके हेल्थ इश्यूज़ को साथ साथ मॉनिटर करेंगे। अगर एक बकरी मर जाती है तो आपकी एक मशीन, एक इंडस्ट्री बंद हो जाती है, जो कि आपको बेनिफिट देती है दूध की सूरत में भी, बच्चों की सूरत में भी और गोश्त की सूरत में भी। तो इसलिए हमें इनकी हेल्थ इश्यूज़ को साथ साथ देखना होगा। बकरियों की मेजर बीमारियों की बात की जाए तो इनमें सबसे जो डेडली डिजीज़ है वो पीपीआर की डिज़ीज़ है और इसकी वैक्सीन अवेलेबल है। होता ये है कि अमूमन फार्मर्स जो हैं वो इसकी वैक्सीनेशन नहीं करते। उसकी भी रीज़न मैं आपसे डिस्कस करता हूँ कि क्यों नहीं करते। अब जो पीपीआर की वैक्सीन की पैकिंग है वो एक वैक्सीन 100 जानवरों को लगती है। फार्मर ये कहते हैं कि हमारे पास तो 5 बकरियां हैं, 4 हैं या इवन 2 बकरियां हैं, तो हम ये वैक्सीन क्यों ख़रीदें। अब उसकी वैक्सीन की कॉस्ट मैक्सिमम जो आती है वो 10,000 11,000 पे कर लें, अच्छी से अच्छी इम्पोर्टेड वैक्सीन की। तो वो फार्मर्स नहीं यूज़ करते कि हमारे पास तो 100 बकरी नहीं है, 50 नहीं है, बड़ा रेवर नहीं है, तो हम ये वैक्सीन क्यों इस्तेमाल करें। अब आप उसकी कॉस्ट को अगर देखें, आपके पास इवन एक बकरी भी है या 2 बकरियां भी हैं और आप पीपीआर नहीं करते और पीपीआर से आपकी बकरी की डेथ हो जाती है, आपकी 50,000 60 70,000 रुपये की बकरी ज़ाया हो जाती है। चाहे आपके पास एक बकरी है तो वो 10,000 रुपये आप ज़रूर खर्च करें ताकि इस डेडली डिजीज़ से आप अपने जानवरों को बचा सकें। अमूमन सुनने में आता है कि सर्दियां जो हैं वो जानवरों के लिए बहुत टफ होती हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। ये जो बकरी है, बकरा है, सर्दियां इनके लिए टफ होती हैं, लेकिन सर्दियों में ही ये डिजीज़ आती है जो पीपीआर डिजीज़ है। और लोग ये समझते हैं कि सर्दी से जानवर मर गए। ये एक वायरल डिजीज़ है जो अमूमन सर्दियों में देखने में आती है। अगर आप वैक्सीन लगा देंगे तो इंशाल्लाह डेथ रेशो काफ़ी कम हो जाएगी। और आप एक जानवर भी हो तो आप ये वैक्सीनेशन मस्ट करें। वो आपको इंशाल्लाह आपके एक जानवर को भी बचा गई तो आपके पैसे तो बच जाएंगे ना। आप ये ना देखेंगे मेरे पास बड़ा रेवर नहीं है तो ये वैक्सीन मैं नहीं लगाऊंगा। दूसरी आ जाती है ईटीवी। उसकी वैक्सीन आप अमूमन देखते हैं कि जानवर सेहतमंद था, रात को आपने बिल्कुल सही बंद किया, सुबह वो जानवर मरा हुआ पड़ा था। उसकी रीज़न ये होती है कि वो ईटीवी एक डिजीज़ है जो जानवरों में आ जाती है। उसकी वैक्सीनेशन भी मस्ट करें। उसका भी सेम केस है, आपको 50 जानवरों की पैकिंग मिलेगी, 100 जानवरों की पैकिंग मिलेगी, चाहे एक जानवर है चाहे 2 जानवर हैं, आप वैक्सीनेशन मस्ट करें। और तीसरी बीमारी आ जाती है एफएमडी या मुंह खुर जिसको कहते हैं, तो उसकी वैक्सीनेशन का भी सेम पीपीआर वाला इशू है। लोग नहीं लगाते कि हमारे पास जानवर कम है। वैक्सीनेशन मस्ट करें, इंशाल्लाह आप देखेंगे कि आपके जानवर, उससे सर्वाइवल रेट बढ़ेगा और आपको एक अच्छा बेनिफिशियल कारोबार आपका स्टार्ट हो जाएगा। अच्छा, लोग ये समझते हैं कि हम बड़े लेवल से स्टार्ट करेंगे। हमेशा कारोबार जो है उसको आप एक मुनासिब लेवल से, आपके पास इन्वेस्टमेंट भी है लेकिन पहले काम को सीखने के लिए मुनासिब लेवल से स्टार्ट करें। आप 5 बकरियों से स्टार्ट करें, 10 से करें, 15 से करें, 20 से करें। अगर आपके पास इतनी इन्वेस्टमेंट नहीं है तो आप इवन एक बकरी से भी अच्छे सक्सेसफुल जो है वो फार्मर बन सकते हैं। अच्छा, ऐसा नहीं है कि ये कोई कही सुनी बातें हैं, हमारे पास इसकी एग्जांपल्स भी मौजूद हैं और हम कोशिश करते हैं, हमारे पास हमारे बुजुर्ग भी मौजूद हैं, हम उनसे लेकिन अपनी लैंग्वेज में बात करवाएंगे। अच्छा हाँ, इनसे हमें मोटिवेशन मिलती है क्योंकि इन्होंने एक बकरी ली थी। वो भी हमारे यहाँ पे, आपके एरिया में भी हो सकता है ऐसे रिवाज राइज हों कि उसको हम आधे पे लेना कहते हैं बकरी। यानी कि बकरी का मालिक और होता है, वो आपको देता है कि पालेंगे आप और इसका जो बच्चे होंगे वो एक बच्चा हमारा होगा, एक आपका होगा। तो इन्होंने इस तरह एक बकरी एक बंदे से ली और उस एक बकरी से इन्होंने माशाल्लाह
26 जानवर बनाए थे आपने। ऐसे ही मामा मैं इनसे जरा लोकल लैंग्वेज में बात करूंगा। अच्छा तुसा एक बकरी की दी सी? एक बकरी अच्छा इन्होंने एक बकरी ली और उस नाल कितने तुसा बकरे बनाए और बकरियां बनाईया? बकरे बनाए उस नाल त्रै बकरे रह अल्लाह देते हैं, अच्छा 2 कुर्बानी देते हैं। 3 बकरे इन्होंने सदका किए, 2 कुर्बानी किए उस एक बकरी से, बाकी बेचे बेच छोड़े। बाकी सेल किए और 26 तुसा उसको टोटल जड़ा ना वो जानवर बनाए एक बकरी को लो। तो ये आप देखें कि एक बकरी से इन्होंने माशाल्लाह 26 जानवर लिए, सदका भी किया, कुर्बानियां भी की और बकरियां भी बनाई। तो अब इनके कुछ सेहत के इश्यूज हैं तो अब ये काम नहीं कर सकते, इनका शौक भी है। तो आप देखें कि एक बकरी भी कितना बेनिफिट दे सकती है। तो आप छोटे लेवल से स्टार्ट करें, लेकिन उसकी चाहे 1 रखें, चाहे 5 रखें, चाहे 10 रखें, उनके हेल्थ इशू को लाजमी मॉनिटर करें। तो अजान भी स्टार्ट होगी है, इंशाल्लाह नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाएंगे। इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारा फेसबुक चैनल और जो है उसको भी फॉलो कीजिएगा, यूट्यूब को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, जज़ाकल्लाह।